एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो ये वीडियो में हम लोग ने 1650 सुपर का बिल्ड किया है और ये बिल्ड में सूरज भाई हम लोगों ने अभी क्या क्या कंपोनेंट्स यूज़ किए। तो बेसिकली दिस पीसी फॉर इंटेल पर्पस ओनली, इन लोगों ने यूज़ किया खाली वैलोरेंट और GTA 5 पर्पस के लिए। तो और ये बजट बिल्ड है। बजट बिल्ड है तो 65 के रेंज में आता है। मैं आपको बता दूँ क्या क्या स्पेक्स यूज़ किया हमने। ओके, तो स्टार्टिंग विथ इंटेल i5 10 जनरेशन यूज़ किया, जो F सीरीज़ वाला है, जिसको कंपलसरी ग्राफिक कार्ड लगता है। इसमें एक विदाउट F वाला भी आता है, उसको कंपलसरी ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं है। सो बी केयरफुल, क्योंकि मार्केट में दो टाइप के आते हैं, F वाला और विदाउट F वाला। तो ये प्राइस पड़ते हैं आपको 14,800 की देखने को मिल जाती है। फिर आता है SSD में। तो SSD में हमने यूज़ किया गीगाबाइट का 120 GB SATA SSD, जो कि 2.5 इंच के साइज़ में ही आती है। बट नॉर्मल SSD बाकी सब सेम ही आती है, बट डिफर कंपनी सब पर। तो ये प्राइस पड़ती है आपको 1900 के देखने को मिल जाता है। फिर रैम में आते हैं। रैम में हमने यूज़ किया है कॉर्सर के 8x2 किट वाले 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाले, बिकॉज इंटेल सपोर्ट्स ओनली 3000, दैट्स व्हाई वी यूज्ड इन दिस PC ओनली 3000 मेगाहर्ट्ज़। बाकी राइजन वगैरह हम देखने जाओगे तो आपको 3200 के देखने को मिल जाती है, 3200 के ले सकते हो। नहीं तो बाकी तो एक ऐसे है कि इसके अंदर XMP वगैरह रहता है, वो बायोस में जाकर ऑन करना पड़ता है। डिफ़ॉल्ट आपको 2666 से देखने को मिल जाती है। तो प्राइस पड़ती है आपको 3250 × 2। फिर मदरबोर्ड में हमने यूज़ किया है गीगाबाइट का H410H2 V3 इसलिए है क्योंकि इसके अंदर 510 का चिपसेट दिया है, जो कि आपका 11 जनरेशन का जो भी प्रोसेसर आएगा तो इसके अंदर सपोर्टेबल है। तो मीन्स आपका जो भी 11 जनरेशन फ्यूचर में अपग्रेड करना चाहते हो तो बेसिक बेस्ट मदरबोर्ड देखने को यही है। इसके अंदर NVMe का स्लॉट भी है, जिसको NVMe में डालना है तो ऑनबोर्ड वाले तो NVMe में डाल सकते हैं। NVMe आ गया तो इसके अंदर M.2 तो आना ही आना है। प्राइस पड़ती है आपको इसकी 5400 ऑन। तो GPU हमने यूज़ किया है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 1650 सुपर। तो ये प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 27 to 28,000 देखने को मिल जाती है। और ये बेसिकली ट्विन फैन वाले आते हैं, इसके अंदर सिंगल फैन भी आते हैं, वो डिफर्स अपॉन यू। एक OC भी आती है और नॉन OC भी आती है। बाकी कंपनीज में वेरिएंट बहुत आती है, MSI जोटाई वगैरह। तो गीगाबाइट इस बोलते हैं इसका RPM थोड़ा ज़्यादा रहता है, बाकी कुछ नहीं, एज इट सेम। इसके अंदर क्या है कि देखो आपका एक फ़ैन, दो फैन दिए इसके अंदर। ये एंटी रोटेशन वाले, मीन्स कैसा है ना कि आप एक फ़ैन क्लॉकवाइज घूमेगा और एक फ़ैन एंटी क्लॉकवाइज, मीन्स जो भी आपका है हॉट एयर रहेगा डायरेक्ट सब ब्लो टाइप बाहर निकाल देगा। ओके, तो अभी कैसा ग्राफिक कार्ड का प्राइस चल रहा है? ग्राफिक कार्ड का प्राइस बोलोगे तो अभी थोड़ा और बढ़ने वाला है, क्योंकि जो LHR वाले जो ग्राफिक्स थे वो भी आपको माइनिंग में इसने को देखने को मिल जाते हैं। 70% उन्होंने क्रैक कर चुके हैं, तो मुश्किल है अभी आगे 3-4 महीने तक। सो PSU हमने यूज़ किया है, इसके अंदर कुलोमाशा की तरफ से आने वाला 450 वॉट का नॉन मॉड्यूलर ही है, बट ये आपको ब्रॉन्ज सीरीज देखने को मिल जाती है। ब्रॉन्ज सीरीज में सबसे सफिशिएंट वाला कुलोमाशा का 450 वॉट देखने को मिल जाता है। ये प्राइस पड़ता है आपको 2900 ऑल इंक्लूसिव। ओके, सो पेरिफेरल्स में आते हैं। हमने यूज़ किया लॉजिटेक का G402, जो कि प्रोग्रामेबल माउस आता है, जो कि गेमर्स में देखने चाहोगे तो बजट में सबसे बेस्ट माउस, आप बेसिक में गेमिंग में सबसे बेस्ट माउस आ सके। फिर इसके ऊपर आते हैं लॉजिटेक का 502 वायरलेस, 502 वायर्ड वाला, तो डिफर्स अपॉन यू विच इज सुटेबल फॉर यू। तो प्राइस पड़ती है आपको अराउंड 2150 ऑल इंक्लूसिव। सो कैबिनेट में हमने यूज़ किया है एंटी स्पोर्ट्स का ICE 51 MT मैक्स, जो कि ये थोड़ा अपग्रेड वाला वर्जन है। इससे लोअर वाला आता है, जो कि नॉन मैक्स वाला आता है। इसके अंदर मैक्स वाले में क्या फीचर्स ये कि इसके अंदर जो LED है ना, इसके अंदर अल्टीमेट गेमिंग मैक्स लिखेला आता है, बाकी कुछ नहीं है इसके अंदर। जो कि इसके अंदर के फ्यूचर में आप जिसको ग्राफिक कार्ड वर्टिकल माउंट करना है तो ग्राफिक कार्ड वर्टिकल माउंट भी कर सकते हो। इसके अंदर वर्टिकल का एक सॉकेट भी दिया है इसके अंदर। बाकी खाली ये है कि आपको राइजर केबल अलग से खरीदना पड़ेगा मार्केट में, जो समथिंग आपका 1500 से 2000 के करीब आता है, तो वो लगा सकते हो। बट एक उसके अंदर डिसअपॉइंटमेंट ये है कि इधर ग्राफिक कार्ड वर्टिकल लगाओगे तो उसके अंदर एयर सेक्शन का थोड़ा सा मतलब इशू होता है, क्योंकि इधर मिरर क्लास आएगा ना तो फिर इसका एयर फ्लो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। बाकी इसके अंदर देखना चाहोगे तो RGB बटन से कंट्रोल कर सकते हो, जो कि ये बटन के साथ सिंक हो जाएगी। ओके, बाकी इधर फुल एटिक्स वाले मदरबोर्ड भी इसमें बैठ जाएंगे। बाकी केबल मैनेजमेंट देखोगे तो इसके अंदर बताया, मैं फोटो में देख लेना, केबल मैनेजमेंट का ऑप्शन भी अच्छा दिया है। तो एक फीचर इसमें अच्छा है कि GPU के वायर्स वगैरह देखते हो ना तो डायरेक्ट इसके अंदर से एक सॉकेट दिया तो वो उसके अंदर लग जाएगा, और एक बाकी दो फैन वगैरह एक्स्ट्रा लगाना है तो ऊपर लग जाएगा। बाकी तो कुछ नहीं, जो कि मैच वगैरह सभी में देखने को मिल जाते हैं। तो सूरज भाई हम लोग को ये टोटल बिल्ड का क्या प्राइस देखने को मिल जाता है? प्राइस पड़ा हमने को देखने को और ऑल इंक्लूसिव चाहिए 65,000 ऑल इंक्लूसिव CGST GST वगैरह। तो इसके अंदर इसमें ऐसा है कि आप 1650 सुपर प्लस 10400 F इसलिए लिया है क्योंकि इनको वैलोरेंट CS को बाहर खेलना था GTA 5 का। तो GTA 5 में देखना चाहोगे तो आपको मीडियम सेटिंग में आपको 180 to 200 FPS मिल जाएगा। वैलोरेंट में भी आपको सेम मीडियम सेटिंग में देखने को मिल जाएगा। तो बाकी जो है कस्टमर के रिव्यू को देख लीजिए। ओके, तो ये जो बिल्ड था ये पूरा आपका बिल्ड था, तो कैसा था आपका एक्सपीरियंस? एक्चुअली एक्सपीरियंस बहुत ही स्मूथ था। और मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आप थाने में रहते हो तो आप ग्रीन एप्पल
डेफिनेटली चेक कीजिए बिकॉज 65,000 में इट इज़ वेरी ग्रेट डील। और 64,000 में आपका 1650 का पूरा 1650 सुपर का पूरा बिल्ड हो गया। Yes, yes, और अभी के टाइम पे प्राइसेस बहुत हाई है और इट इज़ वेरी आई एम वेरी लकी यू नो। ओके तो गाइस ये था पूरा बिल्ड। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तो